Right, Prime Minister Modi has is addressing his supporters after that historic victory in the Northeast. He's arrived at that venue, and in a short while we'll hear him address his supporters. These are live visuals coming in. You can see on your screens Home Minister Rajnath Singh, Nitin Gadkari there, Finance Minister Arun Jaitley, External Affairs Minister Sushma Swaraj, and the top brass of the BJP waiting for Narendra Modi to arrive. Remember, it was a historic day for the BJP. And on your screens, the two people, the architects of that stunning victory in the Northeast, Amit Shah and Prime Minister Narendra Modi. After 25 years, the BJP has managed to wrest power from the left in Tripura, ending 20 years of rule of Manik Sarkar, who was the chief minister. Now BJP, with an alliance, looks all set to form the government in Tripura. These visuals coming in from the national capital, and the entire top brass waiting for these two people, Amit Shah and Narendra Modi. These are live visuals from New Delhi, where Prime Minister Narendra Modi has arrived at the event. And on your screens, you can see the entire top brass of the BJP. All smiles there, and why not? After that stunning victory being scripted by the BJP in Tripura, it's looking set to form a government with its ally in Nagaland. And there you see Narendra Modi and Amit Shah, the two men who've managed to sweep Northeast this time. And ever since, if you go back and see how the saffron surge was in India in 2015 and now in 2018, if you compare how long the BJP has come and continued to remain in power, it has managed to almost clinch 21 states. These are live visuals coming in from the BJP headquarters in New Delhi. A short while ago, Prime Minister Modi there welcomed by BJP President Amit Shah. And these are live visuals of the BJP headquarters, and the entire top brass, the BJP top brass, is there at the BJP headquarters. And it's a special day because the BJP has managed to clean sweep the Northeast, except Mizoram. The BJP is in power in almost all the states in Northeast, and Mizoram goes to polls this year. Later this year, and this time this victory is special. And the headline is that the BJP has managed to win, looks set to form the next government in Tripura. Remember, it's wrested control, wrested power out of the left. 25 years of left rule has ended, and BJP with an alliance looks all set to form the next government in Tripura. In Nagaland, it's a neck and neck fight. And in Meghalaya, it's a hung verdict. But the stunning show that the BJP has put forth in this elections, and the credit goes to these two men on the screens, Narendra Modi and the BJP chief, Amit Shah. In that press conference earlier, Amit Shah said that the next target is Karnataka. So the BJP is in full swing and they are ready. Their roadmap for the next elections is ready. They are clear what they want. And if insiders are to be believed, they started preparing for these elections long ago. BJP karyakartas, the workers, the members of the RSS were out there. They hit the ground running, and the preparations for these elections were made long ago. And that's Amit Shah who's addressing the BJP workers. Let's listen in. Manchu par upasthit desh ke sarvadhik lokpriya pradhanmantri aur Bharatiya Janata Party ke sarvochch neta adarniya Narendra Modi ji manch par baithe hue
भारतीय जनता पार्टी के पार्लियामेंट्री बोर्ड के सभी सदस्यगण और आज इस विजय उत्सव के अंदर बड़े हृदय से खुशी का इजहार करने के लिए आए हुए प्यारे कार्यकर्ता भाइयों और बहनों, मित्रों, दो दृष्टि से हमारा आज का दिन बहुत ऐतिहासिक है, बहुत ऐतिहासिक है। नए कार्यालय में पहला विजय उत्सव भारतीय जनता पार्टी मना रही है, और दूसरा मोदी जी के नेतृत्व में जो विजय का दिग्विजय रथ चला है, वो रथ घूमता नॉर्थ ईस्ट को भी जीतकर कर्नाटक की ओर जा रहा है। मित्रों, ये पार्टी के लिए बहुत ऐतिहासिक दिन है। मैं इसलिए कहता हूं कि आज जिस विजय के लिए हम लोग खुशियों के आंसू आंख में भर कर बैठे हैं, कुछ ही महीने पहले हमारे त्रिपुरा के अंदर 9 कार्यकर्ताओं की 1 साल के अंदर निर्मम हत्या कर दी गई थी, और आज भारतीय जनता पार्टी ने बताया है, पूरे विश्व को बताया है कि कोई कितने भी जुल्म कर दे, हम अपने लोकतांत्रिक तरीकों को नहीं बदलेंगे। और नॉर्थ ईस्ट की जनता ने भी बताया है कि मोदी जी का सबका साथ सबका विकास का जो नारा है, वो नॉर्थ ईस्ट ने स्वीकारा है। मित्रों, ये जो विजय है, वो भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार की एक्ट ईस्ट पॉलिसी की विजय है। उत्तर पूर्व के विकास के लिए जिस कमिटमेंट के साथ मोदी जी ने काम किया है, उसको आज मोहर लगाने का काम नॉर्थ ईस्ट की जनता ने किया है। बैठक चाहे संगठन की हो, बैठक चाहे पार्टी की हो, बैठक चाहे सरकार की हो, मोदी जी का सदैव आग्रह रहता था, सार्वजनिक सभाओं में भी रहता था, कि पूर्वी छोर का और नॉर्थ ईस्ट का विकास करना देश के लिए बहुत जरूरी है। और जब से सरकार बनी उसके दूसरे दिन से हर 15 दिन में एक मंत्री को वहां भेजना, और स्वयं प्रधानमंत्री भी हर राज्य में 2-2 बार 3-3 बार जाकर नॉर्थ ईस्ट के विकास को गति दिए हैं। तो जो विजय है, हमारे विरोधी अब उनके पास कोई बहाना नहीं बचा है, क्योंकि इस बार वीवीपैट की भी रचना इलेक्शन कमीशन ने कर दी थी। हमारे विरोधी कुछ भी बहाना करे, ये पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मेंस और पॉलिटिक्स ऑफ डेवलपमेंट की विजय है, प्रधानमंत्री की नीतियों की विजय है। मित्रों, ये विजय के कई मायने हैं। गत चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी को पूरे त्रिपुरा के अंदर 1.6% वोट मिला था, एक भी सीट नहीं मिली थी, और 0 से लेकर 43 तक का 2/3 तक का बहुमत भारतीय जनता पार्टी ने पाटा है। नागालैंड के अंदर भी भारतीय जनता पार्टी 10 सीट जीत चुकी है, 2 में बढ़त बनाए हुए है, 12 सीट कमल के सिंबल पर हम जीते हैं। और तीनों राज्यों के अंदर नॉर्थ ईस्ट की जनता ने कांग्रेस के खिलाफ मैंडेट देकर कांग्रेस को नॉर्थ ईस्ट से निकाल बाहर करने का एक इशारा किया है। दो राज्यों के अंदर केरल और त्रिपुरा और नागालैंड, ये दो राज्यों के अंदर कांग्रेस को 0 सीट मिली है, खाता नहीं खुल पाया। मित्रों, मैं मानता हूं कि ये चुनाव के परिणाम कर्नाटक तो जिताएंगे ही जिताएंगे, इसके बाद केरल, ओडिशा, बंगाल,
और 2019 के चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी का विजय का रास्ता प्रशस्त करेंगे। और मैं नरेंद्र भाई को देश के करोड़ों कार्यकर्ताओं की ओर से कहना चाहता हूं, आप जिस रास्ते पर चले हैं भाई साहब, आपके साथ देश के 11 करोड़ कार्यकर्ता चट्टान की तरह खड़े हैं। आप आगे बढ़िए, आपके नेतृत्व के अंदर 2019 में इससे भी बड़े बहुमत के साथ आपके नेतृत्व में मैंडेट मिलने वाला है। मित्रों, मैं आज इस मौके पर केरल, कर्नाटक, बंगाल और त्रिपुरा में जो हिंसा की राजनीति चालू की है और उसके भुक्तभोगी हमारी विचारधारा के कार्यकर्ता, हमारे कार्यकर्ता बने हैं, वो सभी कार्यकर्ताओं को देश भर के करोड़ों कार्यकर्ताओं की ओर से आंखों में नमी के साथ याद कर ये विजय को उनको समर्पित करना चाहता हूं। और विचारधारा की लड़ाई के लिए जो कार्यकर्ता मैदान में है, उनके लिए संदेश है कि हम हमारे नेता के रास्ते पर चलते रहे, देश की जनता मोदी जी के नेतृत्व में आगे बढ़ने के लिए तैयार है। मित्रों, ये हमारा अंतिम पड़ाव नहीं है। कर्नाटक भी जीतना है, केरल को विशेष जीतना है, ओडिशा और बंगाल में भी भाजपा का झंडा बुलंद करना है। और 2019 में अभी से बड़े बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी के नेता नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हम देश को आगे बढ़ाने के लिए संकल्पवान हो, यही बात के साथ मेरी बात पूरी करता हूं।